चुड़ैल, तू मेरे बागीचे में क्या कर रही है? बेटी रानी, डरो मत, मैं आ गई हूँ। इस चुड़ैल को मैं जीतने नहीं दूंगी। चुड़ैल, तू अपने घर पे लेके क्यों चली आई? तूने मेरे बेटी को यहाँ लेके क्यों आई? तू मेरी बेटी को तूने क्या किया? कहाँ है चुड़ैल मेरी बेटी? तूने खा लिया मेरी बेटी को। मेरी बेटी मुझे वापस दे दे चुड़ैल, नहीं तो मैं तुझे जीने तू क्या कर लेगी? मैं जीत गई, तू कुछ नहीं कर सकती।